What's up everybody, this is नितिन अरोड़ा और मैं आपके साथ फिर से एक फन फैक्ट शेयर करने आया हूं। दिस फन फैक्ट इज रिगार्डिंग द अर्थक्वेक मशीन। यस, एक ऐसी मशीन जो आर्टिफिशियल अर्थक्वेक पैदा कर सकती थी और ये आर्टिफिशियल अर्थक्वेक को पैदा करने वाला और कोई नहीं निकोला टेस्ला थे। निकोला टेस्ला एक बार अपनी लैब में एक्सपेरिमेंट कर रहे थे जिसमें वो स्टीम से इलेक्ट्रिसिटी बनाने की कोशिश कर रहे थे, बट जैसे ही वो मशीन चल रही थी उसके चलते ही पूरी बिल्डिंग जो है वो वाइब्रेट करना शुरू कर देती है। आसपास की बिल्डिंग्स भी वाइब्रेट करती हैं, जमीन भी वाइब्रेट करना शुरू कर देती है। इस वाइब्रेशंस को देख के आसपास की पुलिस जो है और एम्बुलेंसेस जो है वो भी आ जाती हैं, लेकिन निकोला टेस्ला किसी को नहीं बताते कि ऐसा क्यों होता है और अपने असिस्टेंट को भी रोक देते हैं कि आपको भी किसी को नहीं बताना है ना। ऐसा क्यों हुआ? एक मशीन के कारण पूरी बिल्डिंग्स वाइब्रेट करनी कैसे शुरू कर दी? आपने रेजोनेंस कंडीशन पढ़ा होगा ऑसिलेशन में, जब एक्सटर्नल फोर्स की फ्रीक्वेंसी नेचुरल फ्रीक्वेंसी के इक्वल हो जाती है तब ऐसा सिचुएशन पॉसिबल